हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। बारिश देखना एक शुभ सपना माना गया है। सपने में बारिश देखने का अर्थ है आपके जीवन में खुशहाली आने वाली है, यानी कुछ अच्छा होने वाला है। यह सपना धन प्राप्ति की ओर भी इशारा करता है। सपने में बारिश में भीगना भी अच्छा सपना माना गया है। बारिश का शुद्ध पानी घर में आता दिखे तो यह भी शुभ माना गया है। इसके विपरीत सपने में बारिश का गंदा पानी देखना या बाढ़ की स्थिति देखना अशुभ सपना है। कोई परेशानी आ सकती है। अच्छा सपना आने पे सुबह भगवान के आगे हाथ जोड़ें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।